सो है गाइस, माय नेम इज अंशु संकुरा, आप देख रहे हैं एक्सप्लोर बर्ड्स एंड फिश। तो ये मेरे बर्ड्स के केज कॉलोनी। तो आप देख सकते हैं मेरे पास हर वैरायटी की बर्ड्स है, मतलब वैरायटी मतलब बजीज की वैरायटी, मतलब टॉप क्वालिटी में मेरे पास बजीज है। एंड ये सेल के लिए है अभी। तो इनकी स्टार्टिंग प्राइस है 350 रुपीज़ एंड उससे कम में भी आपको मिल जाएंगी, बट क्वालिटी देख लीजिए एक बार। एंड आपको अगर चाहिए हो तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर भेज दूँगा, आप उसमें देख सकते हैं नंबर से, और मुझे कांटेक्ट करके आप कुछ चाहिए हो तो मुझे कॉल कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही बस। थैंक यू। सब्सक्राइब एंड लाइक एंड शेयर कमेंट्स। सो थैंक यू गाइस।